दोस्तों आपका मेरी YouTube चैनल आपका हेल्थ गुरु में स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसी मुद्रा के बारे में बात करने वाले हैं जो कि वेट लॉस में बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स देती है। इनके अलावा यह मुद्रा कफ के रिलेटेड सभी रोगों में बहुत ही फायदा देती है। तो फिर जुड़े रहिए। दोस्तों पहले हम यह मुद्रा बनाने का तरीका जानते हैं और इनके बाद यह मुद्रा के फायदे के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों आज हम शिवलिंग मुद्रा के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों पहले हम जानते हैं शिवलिंग मुद्रा बनाने का तरीका। दोस्तों शिवलिंग मुद्रा बनाने के लिए आपको अपने लेफ्ट हाथ को सीधा ही रखना है। इस तरीके से रखना है ताकि लेफ्ट हाथ का पाम की सरफेस हवा की डायरेक्शन में रहे, यानी कि ऊपर की डायरेक्शन में रहे। उनके बाद अपने राइट हाथ की फिस्ट बना लेनी है। इस तरीके से बनानी है कि ताकि उनका थंब सीधा ही रह पाए। अभी राइट हाथ को लेफ्ट हाथ के सेंटर पर रख देना है। तो दोस्तों यह हो गई शिवलिंग मुद्रा। आपको शिवलिंग मुद्रा नाभि के पास रखकर करनी है। यह मुद्रा को दोस्तों आप कोई भी आसन में बैठ के कर सकते हो। वज्रासन, पद्मासन, सिद्धासन, सुखासन, या तो फिर कुर्सी पर बैठ के भी इनको आराम से कर सकते हो। दोस्तों यह मुद्रा का अभ्यास आप दिन में कोई भी समय पर कर सकते हो, पर अगर आपको ज़्यादा फायदा चाहिए तो सुबह के टाइम आप प्राणायाम या तो ध्यान के साथ यह मुद्रा करोगे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है। दोस्तों यह मुद्रा शुरुआत में आपको 15 मिनट के लिए करना है, फिर धीरे धीरे यह मुद्रा का अभ्यास आपको बढ़ाते जाना है और कम से कम आपको 45 मिनट तक जाना है ताकि इनका आपको अच्छा फायदा मिल पाए। दोस्तों अभी जानते हैं शिवलिंग मुद्रा का फायदा। दोस्तों यह मुद्रा करने से हमारे शरीर में एनर्जी इतनी बढ़ जाती है कि कितनी भी ठंडी क्यों ना हो, हमारे शरीर में पसीने छूटने लगते हैं। इसीलिए ठंड के समय यह मुद्रा काफ़ी फायदेमंद मानी जाती है। यह मुद्रा करने से हमारे शरीर में गर्मी बढ़ती है, इसलिए कफ के रिलेटेड सभी रोगों में यह मुद्रा बहुत ही फायदेमंद मानी जाती है, जैसे कि फ्लू, कोल्ड यानी कि सर्दी, साइनस, प्लूरसी, अस्थमा, न्यूमोनिया, टीबी या तो फिर कोई भी कफ के रिलेटेड रोगों में यह मुद्रा फायदेमंद मानी जाती है। यह मुद्रा करने से हमारा डाइजेशन पावर बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ जाता है। इसलिए यह मुद्रा अगर नियमित आप करते हो तो आपके शरीर में जो भी एक्स्ट्रा फैट है वह जलकर राख हो जाएगी, आपका वजन समप्रमाण हो जाएगा। दोस्तों किसी लेडीज़ को अगर मासिक स्राव कम हो रहा है तो यह मुद्रा करने से उनका मासिक स्राव नॉर्मल हो जाता है और उनके पीरियड भी रेगुलर समय पर आना शुरू हो जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर यह मुद्रा का अभ्यास के दरमियान आपको थोड़ी चीज़ का ध्यान रखना जरूरी है, जैसे कि यह मुद्रा करने से हमारे शरीर में गर्मी बहुत ही बढ़ जाती है। इसलिए जब भी आप यह मुद्रा का अभ्यास कर रहे हो उस दिन आपको पानी अच्छी मात्रा में पीना है, या तो फिर आप फ्रूट जूस पी सकते हो, छाछ पी सकते हो, खाने में घी का प्रयोग कर सकते हो, दूध ले सकते हो, या तो फिर कोई भी लिक्विड आप अपने शरीर को नियमित देते रहिएगा। दोस्तों यह मुद्रा पित्त प्रकृति वालों को नहीं करनी है। दोस्तों अगर यह मुद्रा करने से एसिडिटी बढ़ जाती है, चक्कर आते हैं, या तो फिर गला सूख जाता है, या तो फिर शरीर में जलन महसूस होती है, तो यह मुद्रा का अभ्यास तुरंत ही बंद कर देना है। दोस्तों यह मुद्रा पेट में अल्सर जिनको है वह लोगों को नहीं करनी है। दोस्तों यह मुद्रा आपको तब तक ही करनी है कि जब तक आपका डिसीज गायब ना हो जाए। इनके बाद यह मुद्रा का अभ्यास आपको बंद कर देना है। तो दोस्तों यह हो गई शिवलिंग मुद्रा के फायदे। दोस्तों अगर आपको भी इनमें से कोई भी तकलीफ है तो यह मुद्रा का अभ्यास करके आप वह तकलीफ से छुटकारा पा सकते हो। तो आशा रखता हूँ कि आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इनको लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को फ़ायदा मिल पाए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो नए हेल्थ टिप्स के साथ। तब तक के लिए अलविदा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। वंदे मातरम। जय हिंद।